सो हेलो एंड व्हाट्सअप गाइस, तो आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं है भाई जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर दो एंड वीडियो कर देना लाइक। तो आज हम लोग करने वाले KTM RC 200 का साउंड टेस्ट। तो ये है हमारी बाइक KTM RC 200, इसका हम लोग करने वाले हैं साउंड टेस्ट। ये तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। ये है KTM RC 200 का साउंड। तो गाइस ये था KTM RC 200 का साउंड। तो मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल कर देना सब्सक्राइब एंड वीडियो को कर दो लाइक। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।